अरे भगवान, ये लड़का तरबूज में नल लगाकर कुछ ऐसा करने लगता है जैसे लग रहा है कि तरबूज का रस निकाल रहा है। मतलब कि गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का अपने फोन के सामने अंडा पर पत्ता लगाकर दूर जाकर कुछ ऐसा करता है जैसे लग रहा है कि अंडे पर लगे पेट को पानी दे रहा है। मतलब कि गजब यार। दोस्तों, ये पागल लड़का अपने फोन के आगे तरबूज और पैसे रखकर कुछ ऐसा करने जाता है कि आप देखकर चौंक जाएंगे, मगर वो देखने से पहले जैसे अगर आप एक जीनियस हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और आप एक गधे हो तो रहने दो फिर। जैसे लग रहा है कि ये तरबूज में पैसे निकल रहा है। मतलब कि गजब यार।